हेलो गाइस एंड वेरी वेलकम टू द न्यू वीडियो फुटनिया। दोस्तों आज मैं और मेरी मदर गोल्डन टेम्पल के पास वाले मार्केट में घूम रहे थे, थोड़ा शॉपिंग कर रहे थे। तो भाई हम लोगों को पता लगा कि यहाँ पे बहुत ही पुरानी और फेमस कुलचे की शॉप है। अमृतसर आए हैं तो कुलचा खाना तो बनता है, तो हमने सोचा कि क्यों ना इसे ट्राई आउट किया जाए। तो सबसे पहले आप एक मार्केट का आउटलुक लीजिए कि भाई मार्केट है कैसा, कितना अच्छा बना हुआ है। और अब रीज़न कि मैं बाहर खड़े होकर इस वीडियो को बना रहा हूँ क्योंकि वो जो गली है वो थोड़ी छोटी है और बहुत ज़्यादा रश रहता है। इस दुकान की खासियत है कि भाई यहाँ पे लोग आधे आधे घंटे वेट करके एक कुलचा खाने के लिए वेट करते हैं अपना नंबर आने के लिए। तो भाई ऐसी यूनिक शॉप के बारे में सुन के मैं भी थोड़ा हैरान था और मुझे इस पर वीडियो कवर करने का बहुत मन करा। तो आइए चलते हैं, मैं आपको वो रास्ता दिखाता हूँ छोटा सा और आपको दिखाता हूँ कितना रश होता है उनकी शॉप पे, और साथ ही साथ हम आपको बताएंगे कि उनके कुलचे का टेस्ट भी कैसा होता है। तो आइए चलते हैं। तो गाइस आप देख सकते हैं ये जितने भी लोग खड़े हुए हैं यहाँ पे, ये सारे के सारे कस्टमर्स हैं जिन्हें अंदर जाके कुलचा खाना है भाई कुलवंत सिंह जी के यहाँ। तो यहाँ पे क्या होता है कि आप जाएंगे अंदर, ऑलरेडी बहुत सारे लोग बैठे हैं, वहाँ पे अपना नंबर लगवाएंगे सामने अंकल के पास, जो अंकल वाइट टर्बन में बैठे हुए हैं, और वो आपको टाइम बताएंगे कि आपका 10 मिनट में टाइम आएगा या 15 मिनट में। उसके बाद आप अंदर बैठ के अपना कुलचा खा सकते हैं और संग में वीडियो भी बना सकते हैं। बट अंकल के पास ज़्यादा टाइम नहीं होता है जनरली, तो वो बात नहीं करते हैं। और ये आप देख सकते हैं पूरा ऊपर तक भी है शायद इनका सेटअप है। तो भाई अब हम लोग अपने कुलचे का वेट कर रहे हैं और हमने गोभी वाला कुलचा ऑर्डर किया है। तो आई एम जस्ट वेटिंग कि मैं आपको दिखाऊं कि वो कुलचा कैसा है और आपको ये भी बताऊं कि वो टेस्ट में कैसा है। आप देख सकते हैं यहाँ पे रश कितना है। यहाँ पे आपको सीट्स अलॉट होती हैं अकॉर्डिंग टू नंबर ऑफ कस्टमर्स। तो यहाँ पे हम लोग का नाम ऑलरेडी बुला था, मम्मी बैठी हुई है और आप देख सकते हैं सब लोग कुलचे खा रहे हैं। और ज़रूरी नहीं है कि आपको रिलेटिव वाली सीट मिले, इट डिपेंड्स आपका नंबर कब आता है। तो हम लोगों ने गोभी वाला कुलचा और संग में एक पिट्टी वाला भी ऑर्डर कर दिया है। 2 जने थे, सोचा एक यूनिक टाइप का कुलचा खा के आपको बताया जाए। तो भाई अब हमारा कुलचा आने वाला है। ये सब लोग सर्विंग में लगे हुए हैं, ये शायद छाछ गई है लस्सी, और उधर से आपकी सर्विंग होती है। तो गाइस ये हम लोगों का गोभी वाला कुलचा आ गया है, इसके ऊपर से बटर लगा हुआ है। तो एक बार मैं पहले बटर हल्का सा स्प्रेड कर लेता हूँ। ये बटर मैंने चम्मच के थ्रू, वरना आप लोग कहेंगे हाथ लगा रहा है हाथ लगा रहा है। ये बटर हमने स्प्रेड करा। और ये जो गोभी वाला कुलचा है आपका, ये 60 रुपीज़ का है। सेम आपका पिट्टी वाला भी 60 रुपीज़ का पड़ता है। पर पिट्टी वाला समथिंग यूनिक जो मैंने कभी नहीं खाया। तो एक बार पहले मैं आपको गोभी वाला कुलचा खोल के दिखाता हूँ। ये हल्का सा मैं ब्रेक करा और ये देखिए गोभी अंदर तक भरी भी है इस कुलचे को। तंदूरी कुलचा है बेसिकली ये, अमृतसर में यही वाला चलता है ज़्यादा। तो भाई एक बाइट लेते हैं इसका। ये हमने कुलचा ब्रेक करा। भाई जगह का क्रंच है, थोड़ा सा समझना। मैंने आपको दिखा दिया ऑलरेडी कितनी भीड़ है। और ये बाइट अब गया छोले में। ये छोले अच्छे से उठाते हैं, ये छोले आ गए। इनके जो छोले हैं नए वाले, इसमें हल्का सा स्मोकी फ्लेवर है। ऐसा लग रहा है जैसे अंगीठी पे रख के पकाए गए हैं। और ये फ्लेवर शायद मैंने कभी दिल्ली, मुरादाबाद ऐसी जगहों पे तो कभी नहीं खाया। तो दिस इज़ द वेरी फर्स्ट टाइम कि मैं स्मोकी छोले टेस्ट कर रहा हूँ अपनी लाइफ में। एक बाइट में अलग से लेना चाहूँगा इनके। वेरी गुड यार। अब ऐसा करते हैं, एक बाइट इस कुलचे का इस अचार के साथ, ये जिस चीज़ का भी अचार है अभी खा के आंवले का लग रहा है वैसे मुझे। और ये मैंने हल्के से इसमें लगाए छोले। बटर तो अमूल का है, अचार आपका आंवले का है और छोले तो यार लाजवाब है। तो भाई ओवरऑल अगर मैं बात करूं तो गोभी वाला कुलचा जस्टिफाई करता है कि लाइन बाहर क्यों लगी हुई है भैया के यहाँ। और अब बात आती है दूसरी यूनिक कुलचे की। ये यूनिक कुलचा हमारा पिट्टी वाला कुलचा है। मैंने इस पर बटर को स्प्रेड करा। ये बटर स्प्रेडिंग वाला जो पार्ट होता है ना, बड़ा टेस्टी होता है भाई। ऐसा लगता है मुंह में पानी आ जाए। ये इस कुलचे को ब्रेक करके दिखाता हूँ एक बार आपको। हाँ, ये लेयर्स देखिए आप सबसे ज़्यादा। इसमें पिट्टी भरी हुई है। तो आपने पूड़ियाँ खाते हो ना, बेदनी पूड़ी, उसके अंदर लाइक जो थोड़ा सा सामान भरा हुआ होता है वही पिट्टी है बेसिकली। मूंग दाल की पिट्टी है ये। और ये हमने बटर लिया है इस पर। ये आएगा इसमें हल्के से छोले, और आप छोले एक्स्ट्रा भी ले सकते हैं। यहाँ पे सब्जियाँ आपको दोबारा भी मिलती हैं।
तो ये छोले वाला बाइट, गोभी के कंपेयर में थोड़ा मटरी वाला फ्लेवर, अमूल बटर के साथ स्मोकी छोले, जस्ट लव इट यार, मज़ा आ गया। भाई क्लोजअप लो एक और। इस समय मेरी वीडियो बनाने में मेरी मदर हेल्प कर रही है, और इतनी भीड़ में भाई थोड़ा अगर गलती हो गई हो तो माफ़ कर देना। ये हल्का सा सैलेड इसमें डायरेक्ट खाते हैं। फ्रेश सैलेड मज़ेदार। छोले देखिए आप, हल्का सा सैलेड, हल्के से छोले, अमेजिंग, मज़ा आ गया। तो भाई अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो लाइक करना, इस जगह पे ज़रूर आना, लोकेशन लिंक प्रोवाइड कर दूंगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। ठीक है यार।